हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अभिषेक और हमारे चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब किया उनका बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स। तो आज का जो कीवर्ड मैं आपको देने वाला हूँ सिर्फ एफिलिएट मार्केटिंग के लिए देने वाला हूँ, ठीक है। ब्लॉगिंग के लिए कीवर्ड मैंने दे रखा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर है मैंने ब्लॉगिंग के लिए यहाँ पर कीवर्ड दे रखा है। यहाँ पर मैंने जितने वीडियो डाले आप देख सकते हैं, सारे मैंने अच्छे अच्छे कीवर्ड दिए हैं। अगर आपसे नीच से रिलेटेड आपका कीवर्ड अगर है तो आप जाके ज़रूर उस पर काम कीजिए, वीडियो का ज़रूर वॉच कीजिए, ठीक है। अभी मैंने कल अपडेट किया है, फिर मैंने कल ही अपडेट किया था 2 वीडियो। तो अब दोनों वीडियो में देख लिए, मैंने 4 कीवर्ड बताए, 8 कीवर्ड बताए। 8 में से अगर एक पे अगर आप काम करेंगे तो काफ़ी अच्छा आपको रेवेन्यू मिल सकता है, ठीक है। तो आज मैं जो एफिलिएट मार्केटिंग के लिए आपको कीवर्ड बताने वाला हूँ, तो सबसे पहले आपको कीवर्ड दिखा देता हूँ। और ये बहुत अच्छे कीवर्ड है और काफ़ी ज़्यादा सर्च वॉल्यूम है, ठीक है। तो ये है वाइल्ड करप्ट बैग्स, जो बैग हम लोग लेके देते हैं जिसमें हम सामान वामान रखते हैं, मतलब कापी किताब वगैरह जो भी रखते हैं टूर के लिए, तो वो है। उसके बाद आता है बोट हेडफोन, ठीक है। फिर आता है टेबल फैन, फिर आता है वेट लॉस वाली जो मशीन होती है जिसे वेट हम नापते हैं, वो वाली मशीन है। और ये वेट वाली बहुत ट्रेंडिंग में चल रही है मशीन, ठीक है। क्योंकि जो वो लोग वीडियो बनाते हैं, क्या कहते हैं, हेल्प करने वाली जो वीडियो बनाते हैं वो लोग, तो ऐसे छोटे मोटे प्रोडक्ट मतलब वेट वाली किसी को दे देते हैं, ठीक है। तो ये इसकी वजह से थोड़ा सा ये ट्रेंडिंग में चल रहा है, वेट वेट लॉस वाली मशीन, मतलब वेट नापने वाली मशीन, ठीक है। तो सबसे पहले मैं कीवर्ड आपको दिखाने वाला हूँ। जो हमारा पहले वाला कीवर्ड है वेट मशीन है, ठीक है। और इस पर देखेंगे पेड ये चल रहा है, एडवर्टाइजमेंट इस पर बहुत ज़्यादा चल रहे हैं। देख रहे हैं कि 56% इसका एडवर्टाइजमेंट का एडवर्टाइज किया जा रहा है, ठीक है। और इसका सीपीसी देखेंगे 15 है, ठीक है। 0.15 है, तो यानी बहुत अच्छा सीपीसी है। और इस पर एडवर्टाइज इसलिए किया जा रहा है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है, इसके वजह से इस पर देखेंगे 56% इस पर एडवर्टाइज किया जा रहा है, ठीक है। और इसका सर्च वाले देखेंगे 28K है। 28K इसमें जीरो, मतलब जीरो डिफ़िकल्टी है, 28K है। तो फ्रेंड्स, अगर अच्छा से आर्टिकल आपने लिख दिया और इसके मतलब रिव्यू आपने कर दिया बढ़िया से, वेट मशीन वाले रिव्यू कर दिया, कम से कम 15-20 मशीन का ये रिव्यू आप लिख दीजिए। और 1000-1500 का आर्टिकल लिख दिया, 15-20 मशीन का रिव्यू लिख दीजिए। डेफिनेटली फ्रेंड्स ये रैंक हो जाएगा। रैंक होने के बाद काफ़ी अच्छा आपको सीपीसी भी मिलेगा। और अफिलिएट सीपीसी कहने सॉरी, और मतलब अगर आप सीपीसी लेना चाहते हो सीपीसी भी ले सकते हैं, ठीक है। तो वो आपके निर्भर है कि आप एफिलिएट मार्केटिंग करना चाहते हैं या सीपीसी जनरेट करना चाहते हैं, ठीक है। एडसेंस से आप कमाना चाहते हैं या एफिलिएट मार्केटिंग से, तो वो आपके ऊपर निर्भर करता है, ठीक है। तो आप यहाँ से आप आइडिया लगा सकते हैं कि 28K का सर्च वॉल्यूम है, तो हमको सीपीसी अगर इतना मिल रहा है, अगर एफिलिएट मार्केटिंग में अगर 28K में अगर सिर्फ 1000 का ट्रैफिक आया और 1000 में अगर 5 लोगों ने खरीद लिया, मैं कहता हूँ कि ये अगर प्रोडक्ट है, मैं आपको दिखाता हूँ प्रोडक्ट को कितने का है ये। ये मैंने सर्च कर लिया, अब मैं आपको दिखाता हूँ ये कितने का है, पहले देखते हैं। तो 500 रुपये का है, यानी 50 रुपये में सीधा सीधा पकड़ लेता हूँ कि अगर 500 रुपये का तो 50 रुपये आपको मिलेगा कमीशन, ठीक है। अगर 10% मिलता है तो 10% की ना मतलब 9% की 10% मिलता है, इससे कम नहीं मिलता है। तो अगर 50 रुपये भी अगर आपको कमीशन मिल रहा है तो 55 250 रुपये आपको मिल जाता है, ठीक है ना। एक दिन का 250 रुपये आपको एक कीवर्ड को मिलेगा। और अगर कहीं ट्रैफिक अच्छा आया, मैं सिर्फ 5 लोगों की बात रहा हूँ, अगर 5 लोगों ने आपने 5 लोगों ने ही किया मतलब बाय किया तो 250 रुपये आपको मिलेगा। 1000 के ट्रैफिक में बहुत जीरो पॉइंट मान लीजिए कि 3% या 4% में पकड़ के चल रहा हूँ, तो फिर भी आपको अच्छा सीपी मतलब अच्छा रेवेन्यू मिल सकता है पेड मार्केट, ठीक है। और अगर कहीं 1%, अगर 1% भी आ गया आपका मतलब कि 1000 का, तो आपको आराम से 1000 रुपये का आराम से मिल जाएगा। 1000 रुपये आपको आराम से मिल जाएंगे सिर्फ इस कीवर्ड से, ठीक है। तो ये चीज़ें मैं आपको हर चीज़ में आपको बता दी हूँ, इसका पेरेंट टॉपिक एग्जैक्ट वही है, इसीलिए रैंक होने का चांस बिल्कुल है इस पर, ठीक है। इस पर आप काम कर सकते हैं, तुरंत काम कीजिए, ताकि आपको ये ट्रेंडिंग वाला जब तक ये एडवर्टाइजमेंट चल रहा है तब तक आप सीपीसी बहुत अच्छा निकाल पाएंगे। अगर आप एडसेंस पे काम करना चाहते हैं तो जब एडवर्टाइजमेंट चलता है तो सीपीसी पे उससे पैसे लगाते हैं लोग, तो सीपीसी उसका हाई होता है, धीरे धीरे सीपीसी बढ़ा देते हैं लोग, ठीक है। तो आते हैं दूसरे कीवर्ड पे। तो दूसरा कीवर्ड हमारा कौन सा है देखते हैं, टेबल फैन का है, ठीक है। दूसरा कीवर्ड हमारा टेबल फैन में, इस पे भी देखेंगे, इस पे भी मतलब कि मतलब एडवर्टाइजमेंट किया जा रहा है, ठीक है।
मतलब 49% का एडवर्टाइजमेंट किया जा रहा है और 51% सिर्फ ऑर्गेनिक है। तो इस पर एडवर्टाइजमेंट ज़्यादा है सब, ठीक है ना। तो अगर आप रैंक करा लेते हैं 51% का ऑर्गेनिक है तो काफ़ी अच्छा भी यहाँ से भी आपको जनरेट हो सकता है। और ये फ्रेंड्स है बहुत अच्छा है, और मतलब कि इसका सीपीसी भी अच्छा है अगर आप सीपीसी भी काम करना चाहते हैं तो। बाकी 24K का सर्च वॉल्यूम है और 34K का ग्लोबल सर्च वॉल्यूम है, ठीक है। सीपीसी का इसका बढ़िया है और इसका सर्च वॉल्यूम बढ़िया है, और यहाँ पर डिफिकल्टी देखें तो 0 है, तो इस पर आप काम कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। टेबल फैन सिर्फ है, टेबल फैन में देख लेता हूँ कितने का आता है, और मैं आपको एग्जैक्ट सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ ताकि आपको किसी भी प्रकार की असुविधा ना हो। टेबल फैन 600 रुपया का आता है, ये छोटा वाला टेबल फैन 600 रुपया का आता है। 700, 1700, 3,000, 1,000, मैं 1,000 पकड़ लेता हूँ। 1,000 अगर इसमें से इस वाले कीवर्ड में अगर आपको मैं कहता हूँ 500 का ही ट्रैफिक आया, 500 में से अगर 5 लोग ने बाय किया तो आराम से आपका 500 रुपया मिल जाएगा। 1,000 का अगर टेबल फैन है तो 500 रुपया आपका मिल जाएगा। इसमें भी आपको 10% या 9% का आपका कमीशन मिलता है एफिलिएट मार्केटिंग में, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा है, यहाँ से भी पैसा आप निकाल सकते हैं। और तीसरा जो हमारा कीवर्ड है बोट हेडफोन। बोट हेडफोन देखिए एकदम ट्रेंडिंग में भी चलना स्टार्ट हुआ है। तो ये काफ़ी इस पर देखें 35% का ये पेड है और 65% ऑर्गेनिक है, ठीक है। इस पर अगर आपने रैंक करा लिया तो काफ़ी अच्छा इसमें रेवेन्यू आपको मिलेगा। सीपीसी आपको अच्छा मिल ही रहा है, प्लस आपको अगर सीपीसी पर अगर काम नहीं करना चाहते हैं एफिलिएट मार्केटिंग तो उससे भी आपको काफ़ी अच्छा पैसा मिलेगा, ठीक है। क्योंकि इस पर देखेंगे 27K का सर्च वॉल्यूम है, तो 22K का इसका क्लिक बेट है। क्लिक बेट इसका सबसे ज़्यादा है क्योंकि ये प्रोटोटाइप ट्रेंडिंग में जा रहा है, ठीक है। ट्रेंडिंग में जाने की वजह से इसका क्लिक बेट है जो ज़्यादा बढ़ गया है। और इसका जो पैरेंट टॉपिक है बोट हेडफोन है, तो इसी वजह से ये कीवर्ड रैंक हो सकता है बहुत ईजिली। तो ये हमारा तीसरा कीवर्ड रहा। मैं चौथे कीवर्ड के बारे में बताता हूँ आपको। चौथा कीवर्ड भी हमारा बहुत ज़बरदस्त है। इस पर देखेंगे 50% का ऑर्गेनिक है, 50% का पेड है। तो इस पर मतलब पैसे लगा रहे हैं। सीपीसी इसका इसलिए हाई है, 0.15 है। ये सीपीसी बढ़ता ही जाएगा क्योंकि वाइल्ड क्राफ्ट बैग है, ये बहुत अच्छा है। और इसका देखेंगे यहाँ से इंडिया में सबसे ज़्यादा ये खरीदा जा रहा है, ठीक है। इंडिया में लोग सबसे ज़्यादा खरीद रहे हैं, इसकी वजह से इस पर एडवर्टाइजमेंट लोग कंपनियाँ जो हैं वो ज़्यादा लगा रही हैं। जैसे अमेजोन का, फ्लिपकार्ट हुआ, ईबे हुआ, अलीबाबा एक्सप्रेस हुआ, ये सब कंपनियाँ ज़्यादा पैसा लगाएं क्योंकि ये ज़्यादा खरीदा जा रहा है इंडिया में, ठीक है, इसके वजह से। और 22K का सर्च वाले में इसका 0 डिफ़िकल्टी है, ठीक है। तो ये आप समझ सकते हो। इसका जो क्लिक बेट है उसका भी काफ़ी अच्छा है, 17K कम नहीं होता, 17K में बहुत होता है। 22K में सिर्फ मिनिमम पकड़ 500 अगर आता है आपका ट्रैफिक तो फिर भी बहुत अच्छा है। तो आज का रहा ये वीडियो, पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।